जब भी हमें हिचकी आती है तो हम ऐसा सोच लेते हैं कि कोई हमें याद कर रहा है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। दरअसल जो चीज दिल और फेफड़ों को पेट से अलग करती है वह है डायफ्राम नाम की मांसपेशी। इस मांसपेशी की ब्रीदिंग यानी कि सांस लेने के दौरान महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जब सांस की नली में कॉन्ट्रैक्शन होती है तो हमारे फेफड़ों में हवा के लिए एक अलग सी जगह बनती है। जब किसी वजह से अचानक से डायफ्राम मांसपेशी का कॉन्ट्रैक्शन बाहर की तरफ होने लगता है तो हमें हिचकी होने लगती है। हिचकी आने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि ज्यादा शराब पीना और स्मोकिंग करना, घबराहट, स्ट्रेस लेना। कभी कभी अगर आप ज्यादा एक्साइटेड होते हैं तब भी हिचकी आ सकती है। हवा के तापमान में बदलाव के कारण भी हिचकी आ सकती है। बिना चबाकर खाने से भी हिचकी हो सकती है और ज्यादा तीखा खाने से भी हिचकी हो सकती है।